कस्टमर ने हमें ये वॉशिंग मशीन दिखाते हुए कहा कि ये कई सालों से बंद पड़ी है और इसे हमने यूज़ में लेकर आना है। तो इसको जब हमने चला कर देखा तो इसका स्पिन साइड है वो चल नहीं रहा। तो अभी हम इसकी वायरिंग वगैरह चेक करेंगे। तो जब हमने चेक किया तो इसकी मोटर है जो वो शॉर्ट है। तो अभी हम इसे डायरेक्ट पहले चला कर देखे थे तो ये वर्क नहीं की। तो अभी ये जो मोटर है वो रिप्लेस होगी और फिर ये नई जैसी वॉशिंग मशीन बन जाएगी और साथ ही में हम इसकी सर्विस भी कर देंगे। ये वर्लपूल की वॉशिंग मशीन है।